मतंग जी आपसे बात करना है हमें, प्लीज फोन उठाइए। मिस्टर मतंग कृपया करके फोन उठा लीजिए, आपको किसी ने दिल से याद किया है। मतंग जी आपका फोन बज रहा है, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है जरा सा समय निकालकर फोन उठा लीजिए। हेलो मतंग जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन कब से बज रहा है, अभी तक आप फोन नहीं उठाए। प्लीज मतंग जी अपना जरा सा समय निकालिए, क्योंकि अर्जेंट कॉल आया है, फोन उठा लीजिए आप।